हाय गाइस, अंडा पिंपल्स की और एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट रोहन एंड आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं द टॉप 5 बेस्ट स्मार्ट वॉचेस यू कैन परचेज अंडर द प्राइस टैग ऑफ ₹5000। नाउ मैंने इस प्राइस पॉइंट पर काफी सारे स्मार्ट वॉचेस यूज किए हुए हैं, तो मेरे को एक फेयर आइडिया हो गया है कि कौन सी वाली स्मार्ट वॉच की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए एट विच प्राइस पॉइंट। सो वीडियो काफी डिटेल होने वाली है, आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है एंड आप एट द एंड एक परचेज डिसीजन डेफिनेटली कर पाएंगे। ऑल्सो वीडियो के एंड में बोनस कॉन्टेंट है विच आई थिंक यू शुड डेफिनेटली वेट फॉर, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। ऑल्सो गाइस, अगर आप चैनल पे नए आए हैं, पहली बार आए हैं, तो आप मेरे चैनल को चेकआउट करिए। मैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया टेक कंटेंट एकदम ऑनेस्टली बनाता हूँ। सो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लीजिएगा फॉर मोर सच अमेजिंग कंटेंट। ऑल्सो इस वीडियो को टारगेट रखते हैं 1500 लाइक्स का। चलिए 1500 लाइक्स का टारगेट रखते हैं। आई थिंक काफ़ी ज़्यादा हाई टारगेट है, बट आई एम श्योर आप लोग डेफिनेटली से पूरा कर दोगे। ऑल्सो गाइस, बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो मैं एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है। जो भी ब्रांड्स मैंने फीचर किया है इस वीडियो में वो सब अपने विल से किया है। लाइक मेरे ओपिनियंस होने वाले हैं, कोई भी ब्रांड ने से कोई भी तरीके से स्पॉन्सर नहीं किया है। एवरीथिंग इज प्योर क्वालिटी जो मेरे को लगी और मैं वही आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो गाइस, आपकी सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। Now guys, at number 5 we have the gorgeous Mi Band 5। अब आप लोग बोलोगे यार स्मार्ट वॉच वाली वीडियो है, Mi Band क्यों ला रहा है? बट आई थिंक Mi Band deserves this position over here on this video। 5000 के अंदर भी Mi Band is still one of the best, इसीलिए मैंने इस वीडियो में इसे डाला है। मैंने इसे तभी परचेस कर लिया था जब ये लॉन्च हुई थी एंड काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, तो वेल एक्सपीरियंस स्पीक्स फॉर इटसेल्फ एंड वही आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ जस्ट हाउ गुड इट इज। इट हैज़ अ लवली एमोलेड डिस्प्ले। अब यार 2500-3000 की प्राइस पॉइंट पर हमें एमोलेड डिस्प्ले छोड़ी एलसीडी डिस्प्ले भी ढंग के क्वालिटी के नहीं मिलते हैं, बट जस्ट बिकॉज इसकी साइज छोटी है इन लोगों ने इसे एमोलेड डिस्प्ले डाल दिया एंड इट लुक्स रियली गुड। नाउ ट्रस्ट मी गाइस, बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है, अदरवाइज मैं आपको कभी भी नहीं बोलता ये बात। नाउ सिर्फ एमोलेड डिस्प्ले ही नहीं, द बैंड इज ऑल्सो लोडेड विद बहुत ज़्यादा बढ़िया फीचर्स। इसमें आपको स्ट्रेस लेवल मॉनिटरिंग देखने मिलती है। कोई स्मार्ट वॉचेस 5-6 हज़ार में भी स्ट्रेस लेवल मॉनिटरिंग नहीं देते हैं, बट इसमें प्रोवाइड करी गई है एंड सरप्राइजिंगली एक्यूरेट भी काफ़ी ज़्यादा प्रोवाइड कर रही थी। सो यस, आई एम ग्लैड दैट इन्होंने इतनी कम प्राइस पर भी ये सब कुछ प्रोवाइड किया है। ऑल्सो इसमें एक अमेज़फिट की जो वॉच होती है उसकी टेक्नोलॉजी जो की होती है PAI या पाई, वो भी देखने मिल जाती है। वो सब फीचर्स यूजुअली हमें प्रीमियम वॉचेस में ही देखने मिलते हैं, प्रीमियम अमेज़फिट के वॉचेस में, बट Xiaomi ने ये फीचर अपने Mi Band 5 में लाके एक काफ़ी बढ़िया चीज़ किया है। ऑल्सो वन ऑफ द प्राइम रीजन्स, सबसे बढ़िया रीज़न वाई आई रियली लव द Mi Band इज द थर्ड पार्टी कस्टम वॉच फेसेस। मतलब आप इसमें एप्पल वॉच फेसेस के जो एकदम स्टाइलिश वॉच फेसेस होते थे ना, वो भी ऐड कर सकते हो। मतलब कोई भी जब देखेगा ना वॉच को तो लगेगा नहीं कि सिर्फ एक 2500 की Mi Band पहना है हाथ में, बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है। सो फॉर दिस प्राइस पॉइंट इट्स अ नो ब्रेनर यानी सोचो भी मत, ले लो। येस, इट डजंट हैव अ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास डिस्प्ले फॉर दैट मैटर, बट यू नो फॉर द प्राइस पॉइंट ज़्यादा कुछ मैं कंप्लेंट्स नहीं करूंगा इसमें। नाउ एट नंबर 4 वी हैव द Amazfit Bip U Pro। ये स्मार्ट वॉच अभी रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है, इसमें काफ़ी सारे बढ़िया फीचर्स ऐड करे गए हैं, समथिंग वी यूजुअली सी एट अ प्रीमियम प्राइस पॉइंट। लाइक इसमें GPS प्रोवाइड करी गई है, इसमें आपको 60 डिफरेंट स्मार्ट मोड्स देखने मिल जाते हैं, इसमें आपको 5 एटमॉस्फेयर वाटर रेजिस्टेंस दी गई है। बट ये वॉच में मेरे को क्या पसंद नहीं आया, फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें LCD डिस्प्ले यूज़ करी गई है, तो यस हमें एमोलेड अनफॉर्चुनेटली नहीं देखने मिलती है। और सबसे बड़ी बात, ये जो Amazfit की लोगो यहाँ पर इन लोगों ने दे दी है ना, बड़ी सारी लिखी हुई विद थिक बेजल्स एंड ऑल, वो सब प्रीमियमनेस बिल्कुल भी नहीं, मतलब प्रीमियमनेस ले जाती है पूरा। सो बिल्ड क्वालिटी भी प्लास्टिक की बनी हुई है, वो सब थोड़े बहुत कॉन्स लगे। तो हाँ, अगर आपको एक फीचर रिच वॉच चाहिए, मतलब आप स्पोर्ट्स एंथुजियास्ट हो, आपको SpO2 मॉनिटरिंग चाहिए, आपको 5 एटमॉस्फेयर वाटर रेजिस्टेंस चाहिए, स्विमिंग ये सब करने जाना है, लाइक बेसिक फीचर्स तो सब हैं, तो वो सब हम डिस्कस नहीं करेंगे। जो इंपॉर्टेंट है वो सब बता रहा हूँ। बट आप कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास सबको नहीं देखने मिलेगी, वो सब थोड़े बहुत जो छोटे मोटे चीज़ें हैं उस में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, बिल्ड क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, लुक्स में थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, तो आप Amazfit Bip U Pro को कंसिडर कर सकते हो। इट्स डेफिनेटली अ वेरी सॉलिड स्मार्ट वॉच बिकॉज Amazfit के जितने भी वॉचेस होते हैं दे आर एक्यूरेट एंड उसकी जो ऐप होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होती है। नाउ मूविंग ऑन, उसी के साथ ही एट नंबर 3 वी हैव द Noise ColorFit Pro 3।
3 जस्ट अ कोइंसिडेंस, ठीक है ना। ये स्मार्ट वॉच भी मैंने जस्ट अभी रिसेंटली रिव्यू किया था, इसको रियलमी वॉच एस के साथ भी कंपेयर किया था। काफ़ी सॉलिड स्मार्ट वॉच है एंड इसकी सबसे बड़ी प्लस पॉइंट ये है कि ये पूरा एप्पल वॉच वाली स्टाइलिंग में आती है। लाइक अमेज़फिट जितनी ख़राब दिखती है ये उतनी ही बढ़िया दिखती है। स्टाइलिंग, डिटेल्स, कलर्स वलर्स सब बहुत बढ़िया से करी गई है। इनफैक्ट इसकी आप कस्टम बैंड्स भी लगा सकते हो विच इज़ अवेलेबल ऑन द नॉइज़ वेबसाइट, जो पूरी एप्पल वॉच ही बना देगी इससे। मतलब आपको दूर से जब देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि एप्पल वॉच ही पहने हो। सो उसमें वैसी स्टाइलिंग दी गई है जो इसे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक देती है, एक बहुत बढ़िया सा लुक देती है। और ऊपर में 2.5D कर्व्ड ग्लास बनाई गई है, काफ़ी स्लिम बेजल्स है। एकदम कम बेजल्स नहीं बोलूँगा बट हाँ स्लिम बेजल्स है कंपेयर टू द अमेज़फिट वंस, और एक देखने में काफ़ी बढ़िया लुक देती है। प्लस इसमें आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं, लाइक 24/7 स्ट्रेस लेवल मॉनिटरिंग, हार्ट रेट मॉनिटरिंग, SpO2 मॉनिटरिंग एंड वो सब की भी एक्यूरेसी मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी इनमें टेस्टिंग। नाउ मैंने फुल रिव्यू और कंपैरिजन ये सब में बढ़िया से सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन किया है, सो आप उसे जाके देख सकते हैं। सब लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगी। तो मैं आपको यहाँ पर इतना सब कुछ बता के बोर नहीं करने वाला हूँ, सिर्फ डिटेल में टू द पॉइंट बात करने वाले हैं हम लोग। बट इसे कॉन्स की तरफ आए तो इसमें आपको प्लास्टिक बॉडी देखने मिलती है, विच आई थिंक इज अ बिट ऑफ अ लेट डाउन, बिकॉज इतनी प्रीमियम वॉच है, मेटल बॉडी दे दिए होते हैं, नेवर माइंड प्लास्टिक बॉडी देखने मिलती है इसमें आपको। बैटरी लाइफ मैं बोलूँगा ठीक ठाक थी। ऑल्सो वॉच फेसेस आर गुड, बट मैं एक्सपेक्ट करता था कि थोड़े और वैरायटी होती वॉच फेसेस की तो बढ़िया होती, बट जो प्रोवाइड करी गई है वॉच फेसेस वो बढ़िया प्रोवाइड करी गई है। सो ओवरऑल एक काफ़ी ज़्यादा फैंटास्टिक वॉच है डेफिनेटली। अगर आपको एक एप्पल वॉच वाली स्टाइलिंग चाहिए एंड यू आर ऑन अ बजट तो आप ये वाली परचेस कर सकते हो। आई एम श्योर यू विल डेफिनेटली लाइक इट। कुछ खराब वाली चीज़ नहीं है वॉच में। नाउ नंबर 2 पे है द रियलमी वॉच एस। इट्स अ वेरी वेरी प्रीमियम स्मार्ट वॉच, सिर्फ देखने में ही नहीं बल्कि बिल्ड क्वालिटी में भी। अभी तक मैंने आपको जैसा बताया बाकी सारे स्मार्ट वॉचेस प्लास्टिक बिल्ड के आते हैं, ये प्राइस पॉइंट पर प्लास्टिक बिल्ड देखने मिलती है, बट रियलमी वॉच इसमें आपको मेटल बिल्ड देखने मिलती है। यस, इसकी जो शेल है वो एल्यूमिनियम की बनाई गई है, प्लस ऊपर में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास देखने मिल जाती है, विच वो भी 2.5D कर्व्ड कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास। तो ओवरऑल वॉच बहुत ज़्यादा फैंटास्टिक बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है। इसकी जो बैंड दी गई है उसकी भी क्वालिटी कंपैरेटिवली बाकी सब जो मतलब थे वॉचेस उससे बेटर है ना। इट ऑल्सो कम्स विद LCD डिस्प्ले। तो हाँ, डिस्प्ले एमोलेड नहीं प्रोवाइड करी गई है, बट इसमें आपको 100+ वॉच फेसेस देखने मिल जाते हैं। वैरायटी ऑफ वॉच फेसेस है चूज़ करने के लिए, जो आप रियलमी ऐप से, रियलमी लिंक ऐप से चूज़ कर सकते हो। ऑल्सो इसकी बैटरी लाइफ कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इट प्रॉमिसेस 14 डेज ऑफ बैटरी लाइफ। लाइक बाकी सारे जो वॉचेस थे अभी तक उसमें आप 6-7 दिन चला लोगे, अभी लोग 14 प्रॉमिस कर रहे हैं, मतलब आपको 11 डेज तक इजीली मिल जाती है। मेरे टेस्टिंग में भी मेरे को उतनी ही मिल रही थी। इसकी मेरे को SpO2 मॉनिटरिंग जो थी वो इतनी ज़्यादा एक्यूरेट नहीं लगी, मतलब आई थिंक इट कैन बी फिक्स्ड वाया सॉफ्टवेयर अपडेट्स। सो हाँ, वो एक डिसएडवांटेज लगा डेफिनेटली। नाउ मूविंग ऑन टू नंबर 1, ये मेरी फेवरेट वॉच है ऑफ दिस लॉट। लाइक आई रियली लव दिस वॉच। मैंने इसे परचेज किया था अराउंड 10 महीना हो गया है शायद से। दिस इज द अमेज़फिट वर्ज लाइट। यस, द वेरी वेरी पॉपुलर अमेज़फिट वर्ज लाइट। नाउ इट्स माई फेवरेट वॉच। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। फर्स्टली इट कम्स विद एमोलेड डिस्प्ले। ये प्राइस पॉइंट पर एमोलेड डिस्प्ले हमें जल्दी से स्मार्ट वॉचेस में नहीं देखने मिलती है। इनफैक्ट कोई भी स्मार्ट वॉच में फिलहाल के लिए ये प्राइस पॉइंट पर जल्दी से हमें एमोलेड डिस्प्ले नहीं देखने मिलेगी। ओनली द मी बैंड 5 एट 2500 वो एमोलेड डिस्प्ले प्रोवाइड करती है एंड अ फ्यू अदर वॉचेस, बट दोज आर नॉट दैट गुड। दिस वन इज ग्रेट। सो इसके एमोलेड डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, बट एमोलेड डिस्प्ले इज नॉट द ओनली रीज़न बिकॉज मेरे को ये वॉच पसंद है। इसमें थर्ड पार्टी वॉच फेसेस की सपोर्ट देखने मिल जाती है। मैंने आपको मी बैंड 5 क्यों रिकमेंड किया था, क्योंकि इसमें आपको थर्ड पार्टी वॉच फेसेस देखने मिलती थी। इसमें भी एक्जैक्टली आपको थर्ड पार्टी वॉच फेसेस देखने मिल जाती है। मेरे को ये काफ़ी ज़्यादा डिसेंट लगती है। इट लुक्स रियली प्रीमियम ऑन माई रिस्ट एंड आई थिंक आई रियली लव इट बिकॉज ऑफ द सेम रीज़न। इसमें भी आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन देखने मिल जाती है, विच इज़ अ गुड थिंग। और इसमें भी आपको GPS प्रोवाइड करी गई है। हाँ, मैंने आपको बताना भूल गया, रियलमी वॉचेस की और एक कौन थी उसमें आपको GPS नहीं देखने मिलती थी। ऑल्सो नॉइज़मे पे आपको GPS नहीं देखने मिलती थी, और BPU Pro में GPS प्रोवाइड करी गई थी। इसमें भी GPS प्रोवाइड करी गई है। अमेज़फिट की एक चीज़ मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है, उसकी एक्यूरेसी भी बढ़िया होती है, पाई भी उसमें होती है, GPS मोस्ट ऑफ द वॉचेस में प्रोवाइड करी जाती है। सो वेल, अब इसमें डिसएडवांटेजेस क्या लगे। सबसे पहले तो ये प्लास्टिक बिल्ड है, बट प्लास्टिक क्वालिटी अच्छी दी गई है, नो कॉम्प्रोमाइजेस, बट स्टिल प्लास्टिक तो प्लास्टिक होता है यार।
एंड सेकेंडली इसकी वॉच की जो स्ट्रैप्स है वो इंटरचेंजेबल है, बट कोई भी स्ट्रैप से नहीं इंटरचेंज कर सकते हो, आपको अमेज़फिट को कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। आई डोंट नो वो कैसे होता है, बट हाँ, तो एक ऐसे ही समझ लीजिए कि वॉच स्ट्रैप नहीं इंटरचेंज कर सकते हो, वो एक चीज़ हुई। थर्ड कॉन मैं ये बताना चाहूँगा आपको कि हाँ, ये थोड़ी सी ओल्ड स्मार्ट वॉच है, मतलब बहुत पहले रिलीज़ हुई थी। सो इसकी यूआई वूआई ऑल्दो काफ़ी स्मूथ है वैसे, बट ओल्ड लगती है। लाइक आपको जैसे आजकल के न्यू इंटरफेस में बस स्वाइप कर दो तो आपको सब कुछ आ जाता है, वो नहीं है। आपको इसमें थोड़ा सा स्क्रॉल करके जाके मेनू में जाके नोटिफिकेशंस में जाना पड़ेगा, वो सब होती है। स्टिल वेरी प्रीमियम, बट हाँ थोड़ी सी आपको लग सकती है, लाइक एक स्वाइप में आपको नोटिफिकेशंस नहीं देखने मिलेगा उसमें, वो सब है। एंड ऑब्वियसली SpO2 मॉनिटरिंग नहीं दी गई है इसमें। आजकल के वॉचेस में SpO2 मॉनिटरिंग देखने मिलती है, स्ट्रेस लेवल मॉनिटरिंग भी नहीं दी गई है इसमें, बट जो एक्यूरेसी मिलती है बाकी सब चीज़ों में वो अच्छी होती है। सो मैंने आपको बताया था बोनस कंटेंट मैं आपको लाने वाला हूँ। सो हियर इट इज़, अगर आपकी बजट 5000 है एंड आप 2000 रुपीज़ एक्स्ट्रा स्पेंड कर सकते हो, देन जस्ट गेट द GTS 2 Mini और द अमेज़फिट GTS 2 Mini। 2000 रुपीज़ एक्स्ट्रा दे रहे हो आप, बट बहुत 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 ज़्यादा मच मोर वैल्यू फॉर मनी आपको मिल रही है। ट्रस्ट मी ऑन दिस, मैंने इसकी रिव्यू बनाई है, यू कैन चेक इट आउट। एंड हाँ, आपको लग रहा होगा अभी तक मैंने 3 अमेज़फिट के प्रोडक्ट्स फीचर कर दिए हैं चैनल में, तो अमेज़फिट ने स्पॉन्सर किया होगा, कुछ भी नहीं किया है गाइस, रिव्यू यूनिट्स तक नहीं भेजी है। बट बिकॉज मेरे को इतने ज़्यादा पसंद आए हैं इनके वॉचेस, दैट इज़ वाई मैंने इन्हें फीचर किया है ऑन एवरी सिंगल पोजीशन विच आई थिंक वॉज फिट फॉर इट। एंड मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप वो 2000 रुपीज़ एक्स्ट्रा स्पेंड कर सकते हो ना गाइस, फॉर 7000 रुपीज़ द अमेज़फिट GTS 2 Mini इज़ लवली। मेटल बॉडी देखने मिलती है, बहुत ज़्यादा प्रीमियम डिज़ाइन देखने मिलती है, आपके रिस्ट पे चमकेगी एकदम घड़ी, विच लुक्स रियली गुड। आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने मिल जाती है, आपको GPS तो प्रोवाइड करी गई है, एंड टन्स एंड टन्स ऑफ गुड वॉच फेसेस विच आई थिंक यू विल रियली लाइक। और मॉडर्न UI देखने मिलती है, काफ़ी बढ़िया UI देखने मिलती है, सब कुछ एकदम बढ़िया बना दी गई है। सो हाँ, 5000 की बजट है, देन आप जो मैंने को नंबर 5 to 1 में बताया वो आप चूज़ कर सकते हो। बट अगर आप सिर्फ 2000 रुपीज़ एक्स्ट्रा स्पेंड कर सकते हो ना, मेरी अमेज़फिट GTS 2 Mini की एक बार रिव्यू देख लीजिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। यू विल फॉल इन लव विद द वॉच, आई एम गारंटिंग यू दैट। मैंने जब इसे फर्स्ट टाइम अपने रिस्ट पे पहना, तभी भी मेरे को वही फीलिंग आई थी, इट्स जस्ट सो गुड। सो वेल, दिस वॉज इट फॉर द बोनस कॉन्टेंट। आप डेफिनेटली सारे वीडियोज़ जो इंडिविजुअल्स हैं वो सब चेकआउट कर सकते हो इफ़ यू वांट टू। गाइस, मैं 100% ऑनेस्ट हुआ हूँ ये वीडियो में, कोई भी तरीके से कोई भी कंपनी ने मेरे को स्पॉन्सर नहीं करी है वीडियो। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई है ना, इसे ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन, अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है, इफ़ यू हैव एनी डाउट, आपको अगर कुछ भी जानना है, आप डेफिनेटली नीचे कमेंट कर सकते हैं। मेरे को इंस्टाग्राम या ट्विटर पे भी टैग कर सकते हैं एंड आई वुड एब्सोल्युटली लव टू हेल्प यू आउट। एक क्वेश्चन का मैं आंसर डेफिनेटली देने वाला हूँ। सो गाइस, डेफिनेटली लीव द कमेंट्स इफ़ यू हैव एनी।